देखो, सर्दियाँ शुरू होते ही चीन में लोग बर्फ की खेती करना शुरू कर देते हैं। चीन के उत्तरी इलाकों में जब झीलें ठोस बर्फ बन जाती हैं, तो लोग विशाल आइस ब्लॉक्स को बड़ी आरी जैसी मशीनों से काटकर निकालते हैं। हर ब्लॉक इतना भारी होता है कि उसे उठाने में एक्सकवेटर और ट्रक्स लगते हैं, जैसे कोई कीमती हीरा ले जा रहे हो। फिर शुरू होता है असली कमाल। इन बर्फ के पहाड़ जैसे ब्लॉक्स को खास जगहों पर एक दूसरे के ऊपर जमा किया जाता है। ऊपर मोटी थर्मल शीट्स बिछाई जाती हैं, फिर कई फीट भूसा और आखिर में एक बड़ा नीला तिरपाल, ताकि सूरज की गर्मी अंदर तक न जा सके। ये 3 परतें मिलकर बर्फ को गर्मियों में भी ठोस रखती हैं और यही बर्फ बाद में चीन की सबसे बड़े स्नो फेस्टिवल हार्बिन आइस फेस्टिवल में इस्तेमाल होती है, जहाँ बर्फ की चमकदार इमारतें और मूर्तियाँ बनाई